यह है वो कारण कि आपको प्रकृति और पक्षियों का जादू देखना चाहिए। प्रकृति के हर कोने में अद्भुत सुंदरता बसी है। हर सुबह जब सूरज की पहली किरण धरती को चूमती है, पक्षियों की चहचहाहट एक नई उम्मीद की कहानी कहती है। हरे भरे पेड़, नीला आसमान और रंग बिरंगे फूल, ये सब प्रकृति के अनमोल खजाने हैं। पक्षियों की नन्ही उड़ानें हमें यह सिखाती हैं कि सपनों की कोई सीमा नहीं होती। देखिए, यह नन्ही चिड़िया कैसे अपनी मीठी आवाज में गा रही है, मानो कह रही हो, जीवन में हर क्षण का आनंद लो। प्रकृति हमें सिखाती है कि असली खुशी छोटी छोटी चीजों में छिपी होती है। अगर आप भी इस जादू का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलकर इस सुंदरता को संजोएं।